ओह नो, फिर से हिचकी। इरिटेटिंग राइट। आइए जानते हैं हिचकी का इलाज। पहला है कि आप ब्रेथ होल्डिंग टेक्निक ट्राई कर सकते हैं। अपने ब्रेथ को अंदर की ओर में 15 से 20 सेकंड के लिए होल्ड करें और उसे धीरे धीरे छोड़ें। इसके पीछे का कारण है कि ये हाइपर कैप्निया डेवलप करता है, जो वेगस नर्व को स्टिमुलेट करेगा और हिचकी बंद हो जाएगी। दूसरा, आप वालसल्वा मैन्युवर भी यूज कर सकते हैं, या फिर एक छोटा सा नींबू का टुकड़ा भी आपकी हिचकी को बंद कर सकता है। या आप ड्राई शुगर का 1 टेबल स्पून लेकर हिचकी को बंद कर सकते हैं। या आप एक हल्का सा मसाज अपनी आंखों के ऊपर दीजिए, इससे आपका वेगस नर्व स्टिमुलेट होगा और डायफ्राम के कॉन्ट्रैक्शन को रोकेगा। या आप नी को अपनी चेस्ट पे पुल करके भी आपकी हिचकी रोक सकते हैं। तो इन सभी में से कोई एक कारणों के कारण भी आपकी हिचकी रुकती है तो ट्राई करके बताना कमेंट में। थैंक यू।